अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ अरीज़े और आप देख रहे हैं अरीज़े का किचन। आज हम बनाएंगे बहुत ही मशहूर और फेमस लाहौरी फ़िश फ्राई, जिसकी आउटर लेयर बहुत ही क्रिस्पी होगी और अंदर से जूसी और सॉफ्ट सी। वो कौन सी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिन्हें फॉलो करते हुए हम बहुत ही अच्छी फ़िश फ्राई बना सकते हैं कि फ़िश पे हमारा मसाला भी अच्छे से कोट हो जाए और किस पॉइंट पे हमें बेसन ऐड करना है। सब टिप्स एंड ट्रिक्स जानने के लिए वीडियो की एंड तक जुड़े रहना। तो चलें हम अपनी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की ऑथेंटिक और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल का विज़िट करें। मैं आपको वहीं मिलूँगी। बाय।